हेलो दोस्तों, अगर आपके पास भी सैमसंग का फोन है और मेरे इस फोन की तरह आपके फोन में भी कोई भी आवाज नहीं आ रहा है आपके फोन में, जैसा कि देखिए मेरे पास सैमसंग का J6 मोबाइल है। आपके पास चाहे कोई सा भी मॉडल हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये वीडियो को दो कैटेगरी में बांटा गया है। पहला कैटेगरी यह है कि आपके फोन में किसी भी प्रकार का कोई साउंड नहीं आ रहा है, और दूसरा कैटेगरी यह है कि आपके फोन में अगर कॉल आ रहा है तो रिंगटोन बज रहा है, कॉल बज रहा है, लेकिन आप बात नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आपके फोन में वीडियो ऑडियो ये सब चलाने के ऊपर उसमें आवाज नहीं आ रहा है। जैसा कि आप देखिए मेरे फोन में भी वही प्रॉब्लम है। मेरे फोन में कॉल आता है तो रिंगटोन बजता है लेकिन बात नहीं हो पाता, और वीडियो देखते हैं तो उसमें भी आवाज नहीं आता, और कोई भी गाना प्ले करते हैं तो उसमें आवाज नहीं आता है। तो चलिए हम लोग सबसे पहले फर्स्ट कैटेगरी वाले को देखेंगे कि आपके फोन में अगर किसी भी प्रकार का कोई भी ऑडियो कोई भी रिंगटोन नहीं बज रहा है तो उसको कैसे ठीक करना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग फर्स्ट कैटेगरी को ठीक करेंगे, जिसमें है कि किसी भी प्रकार का कोई साउंड नहीं आ रहा है, रिंगटोन भी नहीं बज रहा है, और ऑडियो वीडियो किसी भी प्रकार का साउंड नहीं आ रहा है। तो मेरे साथ एक एक स्टेप को आपके अपने फोन में भी कर करके देखते जाना है, क्या पता कोई एक स्टेप से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो चलिए सबसे पहले हम लोगों को ये चेक कर लेना है कि मेरे फ़ोन में जो स्पीकर लगा हुआ है वो ठीक है या फिर नहीं, क्योंकि अगर स्पीकर ही ठीक नहीं रहेगा तो हम लोग कितना भी सेटिंग कर लेंगे तो वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होने वाला। तो सबसे पहला काम यही है कि अपने फ़ोन का स्पीकर चेक करना है। तो स्पीकर चेक करने के लिए एक कोड आता है, कोड को हम लोग यहाँ पे डायल पैड में यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद आप लोगों को भी चेक करना है डाल के। तो यहाँ पे हम लोग को डालना है *#0*##। इस तरह का कोड है। यहाँ पे डालने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे स्पीकर का एक ऑप्शन दिया हुआ है, तो ये वाला स्पीकर में जाना है। तो जैसे ही हम लोग ओके करेंगे मोबाइल में स्पीकर बजने लगेगा, जैसा कि आप लोग सुन सकते हैं। मेरे यहाँ पे इस फ़ोन में आवाज़ थोड़ा कम है, तो यहाँ पे माइक को नज़दीक ले जाकर सुनाते हैं। देख सकते हैं स्पीकर मेरा वर्क कर रहा है। इससे तो यही पता चलता है कि मेरे फ़ोन का स्पीकर ठीक है, मतलब कि कहीं ना कहीं मेरे फ़ोन में कोई सेटिंग से ही प्रॉब्लम है। तो चलिए अभी सेटिंग करके हम अपने प्रॉब्लम को ठीक करके दिखाते हैं। तो इसके लिए बैक चले जाते हैं और फ़ोन के सेटिंग में चले जाते हैं। तो यहाँ पे सेटिंग ओपन किए और आपको देखना है कि साउंड एंड वाइब्रेशन या फिर नोटिफिकेशन साउंड लिखा होगा, उसमें जाना है। तो सारे सैमसंग का फ़ोन के लिए ये सॉल्यूशन है। तो यहाँ पे देख सकते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन, इसमें जाना है, और यहाँ पे देख सकते हैं साउंड वाले में टिक लगाना है या ब्लू है। अगर आपके फ़ोन में वाइब्रेट या म्यूट किया हुआ है तो इसको हटाकर ये साउंड वाले में कर दें। और यहाँ पे वॉल्यूम दिख रहा है तो वॉल्यूम को ओके करेंगे, और सारा में यहाँ पे फुल होना चाहिए। तो देख सकते हैं मेरा में फुल है, तो आप भी देख लेना, अगर फ़ोन वॉल्यूम कम है तो आप फुल कर लेना। तो मेरा प्रॉब्लम यहाँ से तो नहीं है। तो चलिए बैक चलते हैं, और बैक चलने के बाद देखिए सेटिंग में सर्च करना है डू नॉट डिस्टर्ब मोड। तो देख सकते हैं डू नॉट, सिर्फ डू नॉट लिखकर सर्च कर लेते हैं, यहाँ पे आ जाएगा। तो देख सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब यहाँ पे आ चुका है। इसको ओपन करते हैं और देख सकते हैं यहाँ पे मेरा पहले से ही बंद है। किन्हीं लोगों का यहाँ से भी प्रॉब्लम होता है, ये वाला अगर ऑन रहेगा इस तरह से तो आपके फ़ोन में किसी भी प्रकार का साउंड नहीं आएगा। तो इसको पहले आप लोग बंद कर लेना है अगर ऑन है तो देखिए हम बंद कर लिए, लेकिन मेरा प्रॉब्लम तो यहाँ से है नहीं। अगर आपका है तो देख लीजिएगा। और इसके बाद भी अगर आप लोगों का नहीं बज रहा है तो आप लोगों का ये लास्ट सॉल्यूशन करना है, उससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो उसके लिए सेटिंग में चलना है, क्योंकि देखिए इस फ़ोन में बहुत सारा सेटिंग है। अगर एक एक सेटिंग बताने लग जाएंगे तो ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो उससे अच्छा है कि एक ही सेटिंग में सारा कुछ सॉल्व कर देते हैं। तो उसके लिए हम लोग सेटिंग में जाना है और नीचे में जाना है। तो नीचे में देखिए यहाँ पे अबाउट फ़ोन है, इसमें जाना है, और देख सकते हैं यहाँ पे सैमसंग का ये J6 मॉडल है। तो यहाँ पे शायद वो सेटिंग, हाँ देख सकते हैं यहाँ पे रीसेट का एक सेटिंग है। सॉरी यहाँ पे गलत टाइप हो गया। यहाँ पे रीसेट वाले में जाना है। देख सकते हैं रीसेट में गए और देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है। तो यहाँ पे आपको ध्यान से देखना है, गलत चीज़ नहीं करना है। यहाँ पे रीसेट सेटिंग लिखा हुआ है, तो हम लोग को यहाँ पे रीसेट सेटिंग पे जाना है और रीसेट सेटिंग करना है। यहाँ पे बहुत सारे लोग अगर रीसेट फैक्ट्री डाटा रीसेट या फिर कोई और, यहाँ देख सकते हैं फैक्ट्री डाटा रीसेट है, इसको नहीं करना है। अगर ये कर देते हैं तो आपके फ़ोन का सारा डेटा चला जाएगा, फ़ोन नंबर, व्हाट्सएप, सारा कुछ, मतलब फ़ोटो वगैरह सारा कुछ डिलीट हो जाएगा। आपको सिर्फ रीसेट सेटिंग करना है। इसको करने से सिर्फ आपका सेटिंग सही होगा, मतलब कि सेटिंग में अगर प्रॉब्लम होगा तो वो सेटिंग सही हो जाएगा।
और इसको हम लोग अभी रीसेट करके दिखाते हैं। तो देख सकते हैं रीसेट सेटिंग पे ओके किए और आपका फ़ोन का जो भी लॉक होगा, स्क्रीन लॉक, वो यहाँ पे मांग रहा है, तो हम डाल देते हैं। डालने के बाद देख सकते हैं फिर से रीसेट का ऑप्शन आ चुका है, इसको ओके करेंगे और देखिए मेरा फ़ोन यहाँ पे रीसेट हो रहा है, तो थोड़ा सा वेट कर लेंगे। तो देखिए मेरा फ़ोन ऑफ हो चुका है और ये रीसेट करने से किसी भी प्रकार का कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, ना ही नंबर, ना ही फ़ोन, ना ही फ़ोटो। तो आप आसानी से रीसेट कर लीजिए, कोई भी टेंशन नहीं है। तो देख सकते हैं अभी मोबाइल ऑन होने वाला है, खुद से ऑफ हुआ है और खुद से ये ऑन भी हो जाएगा। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। अभी सैमसंग लिखा हुआ आया है। बहुत सारे लोगों का इससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर इससे भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो वीडियो में आगे बने रहें, उसका भी सॉल्यूशन है मेरे पास। और अगर आपका सॉल्यूशन हो चुका है, आपका फ़ोन ठीक हो चुका है, तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके जाएं। तो देखिए मेरा फ़ोन ऑन हो चुका है और यहाँ पे अभी लॉक खोल लेते हैं, स्क्रीन लॉक। और यहाँ पे अभी हम लोग YouTube खोल करके देख लेते हैं कि मेरा प्रॉब्लम सही हुआ या फिर नहीं, मतलब साउंड आया या फिर नहीं। तो अभी YouTube को ओपन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे YouTube चल रहा है, लेकिन किसी भी प्रकार का कोई भी साउंड नहीं आ रहा है और यहाँ पे वॉल्यूम भी पूरा फुल है, फिर भी कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो देख सकते हैं वॉल्यूम फुल कर दिए हैं और अभी भी कोई साउंड नहीं आ रहा, तो मेरा प्रॉब्लम अभी भी ठीक नहीं हुआ है। तो चलिए हम लोग बैक चलते हैं और बैक चलने के बाद और भी सेटिंग को देखते हैं। तो इसको रिसेंट से कट कर देते हैं और अब हम लोगों को ये देखना है कि आपके फ़ोन में कहीं ईयरफोन तो नहीं लगा हुआ है, क्योंकि अगर ईयरफोन लगा हुआ होगा तो आपके फ़ोन में बाहर साउंड नहीं आएगा। तो सैमसंग का फ़ोन में ये पहले से ही प्रॉब्लम है कि यहाँ पे किसी भी प्रकार का आप ईयरफोन लगाते हो, इसके जैक में, यहाँ पे देख सकते हो इसमें जैक है, तो यहाँ पे ईयरफोन का लोगो नहीं आता है। बहुत बार ऐसा होता है कि आपके फ़ोन में डस्ट जाने की वजह से या फिर अभी बरसात चल रहा है तो पानी जाने की वजह से यहाँ पे ईयरफोन यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे लग जाता है और यहाँ पे लोगो तो दिखता नहीं है, तो आप लोगों को पता ही नहीं चलता कि ईयरफोन लगा हुआ है या फिर नहीं। तो सबसे पहले उसको कंफर्म करने के लिए हम लोग यहाँ पे सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे साउंड वाले ऑप्शन में फिर से जाएंगे। तो देखिए साउंड वाले में गए और यहाँ पे वॉल्यूम में जाएंगे और वॉल्यूम में जाने के बाद देख सकते हैं ये मीडिया वाला है। तो अगर मीडिया वाले को यहाँ पे फुल करते हैं तो देख सकते हैं ये रेड कलर का यहाँ पे लाइन बन जाता है, जैसा कि ऊपर में देखिए ये ऊपर में ब्लू कलर का है और इसको भी ब्लू ही होना चाहिए था, लेकिन ये रेड कलर का हो जा रहा है। इससे यही पता चलता है कि इस फ़ोन में ईयरफोन मोड लगा हुआ है। मतलब कि देखिए इसका जैक में ईयरफोन नहीं लगा हुआ है, फिर भी यहाँ पे ईयरफोन शो कर रहा है, इसीलिए ये वाला रेड कलर का है। उसको कंफर्म करने के लिए हम लोग एक और चीज़ चेक करते हैं। यहाँ पे हम लोग अपने फ़ोन में रेडियो को ऑन कर लेते हैं। तो देखिए अगर ईयरफोन लगा हुआ होगा तो रेडियो ऑन हो जाएगा और अगर ईयरफोन नहीं लगा हुआ होता है तो रेडियो ऑन नहीं होगा। तो देखिए ऑन करके देखते हैं। तो देखिए अभी ऑन किए और मेरा रेडियो ओपन हो चुका है, लेकिन हमने बाहर से कोई भी ईयरफोन नहीं लगाया है, लेकिन ये खुद से अंदर से ही ईयरफोन लगा हुआ है इसमें, इसीलिए ये रेडियो ऑन हो चुका है। तो मतलब कि ये फ़ोन में पता चल गया है कि इस फ़ोन में हेडफोन मोड ऑन है। मतलब कि यहाँ पे शो तो नहीं करता लेकिन हेडफोन मोड ऑन है। तो उसको कैसे ठीक करेंगे, तो उसका भी ठीक करने के लिए उपाय है। तो चलिए अभी हम बताते हैं। यहाँ पे कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी तो हम आपको लेकर दिखाते हैं। तो देखिए हम लोग कुछ चीज़ें यहाँ पे लेकर आ चुके हैं, जैसे कि देखिए ये कान साफ करने वाला रुई है और ये थोड़ा सा कॉटन है और यहाँ पे कोई सा भी ईयरफोन है, पुराना या फिर अच्छा कोई सा भी आपके पास हो, और ये चिमटा है एक। तो करना ये है कि देख सकते हैं ये जो ईयरफोन का एरिया होता है, यहाँ पे ईयरफोन का होल होता है, इसमें ऐसा होता है कि धूल मिट्टी यहाँ पे डस्ट जाने के बाद यहाँ पे ईयरफोन लग जाता है फ़ोन में। तो सबसे पहले हम लोगों को करना यह है कि फ़ोन में एक सॉन्ग बजा लेना है। तो अभी यहाँ पे एक सॉन्ग फ़ोन में बजा लेते हैं यूट्यूब से। तो देखिए अभी हम लोगों को बजा लेना है और साउंड को फुल कर देना है। देखिए यहाँ पे रेड कलर का ये आ रहा है, ये ब्लू करना है हम लोगों को, तभी प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो ये अभी मेरा बज रहा है और बजते हुए इसको डालना है। तो देखिए ये डालने के बाद ईयरफोन में तो बजने लगा, देख सकते हैं, नज़दीक लेकर सुनाते हैं। देखिए ईयरफोन में बज रहा है और इसको निकालना है। तो निकालने के बाद देख सकते हैं अभी भी मेरा बाहर साउंड नहीं आया है। तो 2-4 बार ऐसे कर कर के देखना है, ऐसे ऐसे हिला डुला कर देखना है, कई बार ऐसे ठीक हो जाता है। तो देखिए अभी भी ये वाला रेड है,
तो एक बार और देख लेते हैं। लगता है शायद इसमें कुछ ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो चुका है। अभी भी देख सकते हैं यहाँ पे रेड है। ये ब्लू जब तक नहीं होगा, जब तक बाहर साउंड नहीं आएगा। और तो चलिए हम लोग को करना ये है, ये जो कॉटन वाला है इसको अंदर यहाँ पे डालना है। तो देख सकते हैं ये अंदर जा ही नहीं रहा, तो इसको पतला कर ले। देख सकते हैं एक बार सिर्फ ऊपर डालने के बाद ही ये ब्लैक हो चुका है, मतलब कि इसमें बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी फंसा हुआ है। देख सकते हैं ये कितना गंदा दिख रहा है अंदर से। तो ये अंदर तो जा नहीं रहा, तो चलिए इसको पतला, या फिर देखिए मेरे पास कॉटन है, तो कॉटन की मदद से हम लोग को इसको सफाई करना है। अभी इसको बंद कर लेते हैं और इसमें कॉटन को डालते हैं और इस चीज़ से, कोई भी पतला चीज़ से या चिमटा से इसको अंदर ढकेलना है और इसको गोल गोल घुमाना है। ये चीज़ बहुत ही आराम से करना है और बहुत ही सावधानी से करना है, ना कि अगर आप गलत तरीके से करोगे तो आपका ये अंदर ही रह जाएगा, तो फिर दिक्कत होगा। तो देखिए ये कितना गंदा निकल रहा है अंदर से, ये पूरा ब्लैक, रुआ ब्लैक यहाँ पे हो जा रहा है। तो और यहाँ पे डालते हैं अभी, और यहाँ पे अंदर डालें और इसको क्लीन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं ये भी वाला ब्लैक हो चुका है, ये भी गंदा हो चुका है। तो चलिए अब चेक करते हैं मेरा प्रॉब्लम यहाँ पे ठीक हुआ या फिर नहीं। तो देखिए अभी भी ये रेड है, तो शायद अच्छे से अभी भी नहीं हो पाया है, तो इसको थोड़ा सा और सही से कर लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा, यहाँ पे नमी हम देंगे इसमें, यहाँ पे थोड़ा सा पानी लगाएंगे इस वाले कॉटन में और फिर यहाँ पे अंदर डालेंगे। और ध्यान रहे पानी थोड़ा सा ही लगाना है, एकदम थोड़ा सा ही। देख सकते हैं कितना थोड़ा सा लगाया हमने, उंगली की मदद से लगाया है। ज़्यादा पानी लगाएंगे तो आपका मोबाइल भी ख़राब हो सकता है। हल्का सा पानी लगाना है इसमें और इसको ऐसे साफ़ा करना है। पहले तो ऐसे ही करके देखना है, नहीं होगा तब पानी लगाना है। तो देख सकते हैं सफाई हो रहा है। तो देखिए अभी भी कचरा निकल रहा है और मेरा गाना भी ख़त्म हो चुका है, लेकिन देखिए अभी भी रेड है। तो और साफ़ कर लेते हैं। तो एक बूंद और पानी इसमें भी लगा लेते हैं। पानी उंगली से टच करना है क्योंकि ज़्यादा पानी नहीं जाए। ये ऊपर कैसे, हाँ देख सकते हैं, इसको एकदम आराम से गोल गोल घुमाना है और घुमाते हुए करना है। तो देख सकते हैं अभी भी है कचरा इसमें और ये रुक गया। तो देखिए मेरा प्रॉब्लम यहाँ पे लगता है सॉल्व हो चुका है। देखिए यहाँ पे मेरा गाना बजने लगा और कॉल भी आ चुका है यहाँ पे। तो देखिए मेरा यहाँ पे गाना बज रहा है और देखिए ये वाला भी ब्लू हो चुका है, मतलब कि मेरा प्रॉब्लम इसी जैक में था। इसमें कचरा जाने की वजह से मेरा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा था। और देखिए जैसे ही हमने इतना सारा कचरा निकाला इस फ़ोन से, देख सकते हैं ये पूरा ब्लैक हो चुका है रुआ। और जैसे ही हमने साफ़ किया तो मेरा प्रॉब्लम ठीक हो चुका है। और देखिए साउंड भी आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे साउंड भी आ रहा है। और देखिए मेरा ये ब्लू भी हो चुका है, ये वाला जो रेड आ रहा था ये ब्लू भी हो चुका है। मेरा प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया। अगर आपका भी प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।